फ्लाइट फूड चिकन लेग पीस थीफ। बिलासपुर में अग्नि कहकर एक आदमी रहता था। वो बड़े खाने का चोर था। अगल बगल के घरों में से अच्छा सा खाने का गंध आने से उन घर वालों को मालूम चले बिना चोरी चुपके से घुसकर उनको खा लेता था। उससे गांव वाले मिलकर अग्नि के ऊपर कंप्लेंट्स पर कंप्लेंट्स करने लगे। तब पुलिस अग्नि को ले जाकर अच्छा पिटाई करने लगे। कुछ दिन गुजरने के बाद एक दिन पुलिस स्टेशन के बाहर उनका दोस्त विष्णु से अग्नि, मामू इधर के सारे गांव में घूम लिया है, मेरे पेट का अग्नि ज्वाला को ठंडा करने वाला कोई पकवान मुझे नहीं मिल रहा है और कुछ भी नया सा खाने का मन हो रहा है, नहीं तो मैं पागल बन जाऊंगा लग रहा है। क्या करना है समझ में नहीं आ रहा है, कहा। तब विष्णु, मामू बस में चढ़ गए हो, ट्रेन में भी चढ़ गए हो, जहाज में भी चढ़कर खा लिए हो, आखिर में मेरे जेब खाली करके सारे होटल्स में भी खा लिए हो। आधा शहरों को तुम्हारे खाने का शौक में दिखा दिया है मुझे, और जो बचा है वो तो केवल फ्लाइट्स है, कहा। तब अग्नि, अरे हाँ मामू हाँ, तुमने जो कहा वो सच है, चलो रे कल फ्लाइट में चढ़ते हैं, कहा। तब विष्णु, अरे मामू अब मुझसे नहीं होगा रे, फ्लाइट का टिकट के लिए तो बहुत सारे पैसे खर्चा होता है, कहा। तब अग्नि, अरे मामू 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 यही मेरा आखिरी इच्छा है, प्लीज रे मामू मेरे लिए पैसों का इंतजाम करो रे, पूछा। तब विष्णु, अरे तुम्हारे लिए जो खर्चा किया था उन पैसों से 4-5 लड़कियों के साथ चक्कर चला सकता था, पता है। ठीक है फ्लाइट का टिकट के पैसे इंतजाम करता हूँ, लेकिन यही लास्ट है, फिर से कोई चांस नहीं देता हूँ तुम्हें, कहकर चला गया। बाद में पैसे इंतजाम करके अग्नि और विष्णु दोनों एक दिन फ्लाइट में चढ़ गए और जाकर उनका सीट्स में बैठ गए। उनके आगे सीट्स में मुकेश और रिया बैठकर चिकन खा रहे थे। वो चिकन देखकर अग्नि एयर होस्टेस को बुलाकर चिकन का दाम पूछा। तब एयर होस्टेस 1000 रुपए कहकर कहने से चिकन नहीं चाहिए कहकर भेज दिया। ऐसे कुछ देर के बाद आगे वाले बात कर रहे थे तो चोरी से अग्नि उनका चिकन पीस लेकर खाना शुरू किया। वो देखकर विष्णु डर के मारे, अरे मामू हमें फ्लाइट में से नीचे फेंक देंगे रे, तुम ऐसा खाओगे तो, कह रहा था। तब अग्नि उठकर और एक चिकन पीस चुरा लिया। ऐसे वो चिकन पीस लेना रिया ने देख लिया। तब अग्नि से रिया, ए मिस्टर थोड़ा भी कॉमन सेंस नहीं है क्या तुमको, ऐसे चिकन पीस ले रहे हो, बोली। तब विष्णु, मैडम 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 मेरे दोस्त के बदले मैं सॉरी बोल रहा हूँ मैडम, इसे खाने का बहुत शौक है मैडम, और इसे जो बेस्ट रहता है वही पसंद आता है मैडम, इसे हमेशा कुछ नया टेस्ट चाहिए मैडम, इसके वजह से मैं बस में, ट्रेन में, शिप में और कई जगह घूमा था मैडम, और अब आखिर में आज फ्लाइट चढ़े थे मैडम, कहा। तब मुकेश एक कार्ड देकर, तुम्हारा दोस्त को फ्लाइट उतरने के बाद इस होटल को आने के लिए कहो, उसे कौन सा वैरायटी फूड्स चाहिए वो सब मैं खिलाता हूँ, कहा। तब विष्णु, ठीक है, कहा। ऐसे फ्लाइट उतरने के बाद अग्नि और विष्णु वो कार्ड लेकर सीधा एक 5 स्टार होटल में गए। उधर वो कार्ड दिखाते ही अग्नि को वहां के सर्वर्स आकर कई तरीके के खाने का आइटम्स दिए। तब उधर मुकेश को देखकर वे दोनों धन्यवाद कहे। तब अग्नि एक एक आइटम खाना शुरू किया। बाद में बहुत आइटम्स अच्छे नहीं है कहकर बगल में रखने लगा। आखिर में 2 आइटम्स ही खाकर अच्छे हैं कहकर कहा। वो देखकर अग्नि से मुकेश, वेरी गुड अग्नि, मैं तुम्हें इस होटल में खाना टेस्ट करने का नौकरी दे रहा हूँ, तुम्हारा जजमेंट एकदम परफेक्ट है, महीने में तुमको 50,000 सैलरी देता हूँ, अब से जो भी आइटम तुम्हें अच्छा लगेगा वही हम कस्टमर्स को सर्व करेंगे, कहा। तब अग्नि और विष्णु दोनों बहुत खुश हुए। तब से अग्नि चोरियां करना छोड़कर उस होटल में ही कई तरीके के पकवान को स्वाद करके विष्णु के साथ मिलकर उस होटल में काम करते हुए खुशी से जीने लगा।